देखो भाई, ये है दो नदियों का संगम उत्तराखंड के देवप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में। अलकनंदा और भागीरथी दो नदी है ये, इनका संगम है यहाँ पे। और यहाँ पे हम सब घूमने के लिए आए और हम नीचे भी जाएंगे इसमें स्नान करने के लिए और आगे भी जाएंगे यहाँ से। और ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और आनंद लें वीडियो का।